ओके गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे विल स्टार्ट चैप्टर नंबर 4 क्लास 7th द मुगल एम्पायर, राइट। तो ये है फर्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो, एक्सप्लेनेशन ऑफ द मुगल एम्पायर। मुगल एम्पायर इज द वेरी बिग लार्ज इंडियन रूलिंग, इसको बोला जा सकता है। Big armies, and they are came to our India in the Middle Age, and very short period they make a very huge expanded kingdom, जैसे कि north से लेकर west तक, east तक, अपना India का equator तक पूरा का पूरा देश, मतलब हाफ ऑफ द पार्ट दे हैड टेकन इन देयर हैंड एंड दे स्टार्टेड रूलिंग इन आवर कंट्री एंड दे ऑलवेज सक्सेस इन देयर बैटल्स एडमिनिस्ट्रेशन एंड आइडियाज इन परफेक्ट मैनर So many rulers are there, they are very honesty for their empire and their very huge military also is there and always successions in their tradition, marketing life and also relation with the other rulers is also good in this Mughal Empire. So we will start and there also this they had make the coins also, you can see here that they made a coins also as a Mughal face, the king face. So these are the things as Mughal has taken with them. So first of all we'll learn about the who were Mughals, Mughals कौन था, right? And afterwards how their Mughal military campaigns, Mughal traditions of succession, Mughal relation with other rulers. So this will be learned in this chapter 4, Mughal Empire. Empire means a large ruling kingdom. Ruling as the large territory as the Indian subcontinent with such a diversity of people and cultures was an extremely difficult task for any rulers to accomplish. ये बहुत ही difficult था कि इतना बड़ा task को चलाना, बहुत ही difficult था कि आधा से ज़्यादा Indians peoples को के साथ rule करके आगे बढ़ना, because there are so many other ruling party also is there. They also was fighting with this battle and they have to win everyone. And in Middle Age, quite in contrast to their predecessors, the Mughals created an empire and accomplished what had hitherto seemed possible for only short period of time. Or bahut hi kam time ke andar Mughal ne half of the Indian parts ke andar rule karna shuru kar diya tha. From the latter half of the 16th century, they expanded their kingdom from Agra and Delhi. Until in the 17th century, they controlled nearly all of the subcontinent. The imposed structures of administration and ideas of governance that outlasted their ruler, leaving a political legacy that succeeding rulers of the subcontinent could not ignore. Today the Prime Minister of India addressed the nation of Independence Day from the rampart of Red Fort in Delhi, the residence of Mughal Empire. आज हमारा प्रधानमंत्री जहाँ पे 15 अगस्त और 26 रिपब्लिक डे बनाया जाता है, फ्लैग होस्टिंग किया जाता है, यहीं पर जहाँ पे एक ज़माने में मुगल्स का घर हुआ करता था, उनका एम्पायर जहाँ पे मुगल्स का अपना खुद का एक घर था, वहाँ पे रेसिडेंट था, वहाँ पे मुगल का, मुगल राजाओं का, वहाँ पर इंडियन ने अपना हेरिटेज के हिसाब से इसको ले लिया अपने हाथ में और यहाँ पर इस लाल किले के ऊपर
हर 15 अगस्त को और 26 जनवरी को फ्लैग होस्टिंग यहाँ पे किया जाता है और हमें को प्राइम मिनिस्टर ऑफ आवर इंडिया हमको यहाँ से एड्रेस देता है, यहाँ पे अपना काम के बारे में बताता है, अपने इंडियन नेशन के बारे में बताता है। दिस आर द थिंग्स द प्राइम मिनिस्टर वॉज डूइंग इन दिस एरिया इन दिस द प्लेस एंड वी ऑल्सो वी कैन सी दैट देर आर ह्यूज पार्ट ऑफ द पीपल वॉज टेकिंग पार्ट इन दिस लाल किला इट ऑल रेड फोर्ट द ऑल स्टोन्स वॉज मेड बाई रेड स्टोन, उसको कोई कलर नहीं किया हुआ, पत्थर ही लाल है, दैट इज इसके लिए उसको नाम दिया गया रेड फोर्ट। एंड दिस मुगल्स वेयर ऑल्सो वेरी रूलिंग ए लार्ज इंडियन सब कॉन्टिनेंट विद डाइवर्सिटी ऑफ पीपल एंड कल्चर्स वॉज डिफिकल्ट टास्क फॉर एनी रूलर्स, वो किसी रूलर्स के बस की बात नहीं था कि इंडियन को उस टाइम के अंदर इस एज के अंदर वहाँ पे रूल करना, बिकॉज इफ वन एम्पायर हैज़ केम टू आवर इंडिया बट देयर वॉज सो मेनी अदर्स रूलर्स ऑल्सो इज देयर दे आर ऑल्सो रूलिंग इन दिस डिफरेंट टाइप ऑफ द एरियाज एंड दिस मुगल एम्पायर हैज़ टू फाइट विच ईच एंड एवरी वन दोस आर कॉम्प्रोमाइज विद दैम दे लिव्ड विद दैम दोस आर नॉट कॉम्प्रोमाइज दे आर टू फाइट विद दैम एंड आफ्टरवर्ड्स दिस एम्पायर्स हैज रूल्ड सेवरल पार्ट ऑफ अवर कंट्री एंड एक्सपांडेड देयर कंट्रीज फ्रॉम डिफरेंट एरियाज। So these are the introduction of the Mughals. Now we will learn about the who were Mughals. Who were Mughals? The Mughals were descendants of two great lineages of rulers. From their mother's side, they were descendants of Genghis Khan, died 1227, the Mongol ruler who ruled over part of China and Central Asia. From their father's side, they were successors of Timur, died in 1404. देखो ये मुगल जो है ना दो साइड से आया हुआ है, कोई एक जगह से नहीं आया हुआ, जैसे कि अपन बोलता है ना कि भाई कोई एक फादर से नहीं आया हुआ, मतलब they had come to different side, means one side is the mother side and second is the father side. तो mother side is who has came जांगिस खान जो 1227 को डेथ हो गया था, राइट, जांगिस खान। एंड द फादर साइड हु केम तैमूर, ही हैज़ डाइड इन 1404, ठीक है। ये मदर साइड और तैमूर साइड के अंदर अभी मुगल्स तो आना बाकी, ये मुगल्स अभी हुआ नहीं है। द रूलर्स ऑफ ईरान इराक एंड मॉडर्न डे टर्की हाउएवर द मुगल्स डिड नॉट लाइक टू बी कॉल्ड मुगल्स और मुगल द क्या है यहाँ पे द रूलर ऑफ ईरान इराक एंड मॉडर्न डे टर्की, यहाँ के जो ईरान इराक जो अपना इंडिया के आगे का साइड में है वहाँ के लोग जो थे उन लोगों को मुगल्स डिड नॉट लाइक, मुगल्स उनको पसंद नहीं था मुगल्स लोग के बारे में, तो मुगल्स डिड नॉट लाइक टू बी कॉल्ड मुगल्स और मुगल, उनको ये पसंद नहीं था मुगल, कोई उसको मुगल बोल करके बुलाए या मुगल करके बुलाए उनको कोई पसंद नहीं था। दिस वॉज बिकॉज जांगिस खान्स मेमोरी वॉज एसोसिएटेड विथ द मास्कर ऑफ इनमेबल पीपल, इट वॉज ऑल्सो लिंक्ड विथ द उज़्बेक देयर मुगल कंपटीटर्स। ऑन द अदर हैंड द मुगल्स वेयर प्राउड ऑफ टिमुरिड एंसेस्टर्स नॉट लिस्ट ऑफ ऑल बिकॉज देयर ग्रेट एंसेस्टर्स हैड कैप्चर्ड दिल्ली इन 1398, they celebrate their genealogy per petroli each ruler, getting a picture made of Timur and himself take a look of figure 2 which is somewhat like the group of photograph, right? यहाँ पे एक फोटोग्राफ बनाया गया है, तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो कि भाई फिगर नंबर जो 2 में यहाँ पे बताया गया कि miniatures painting है ये, दिस आर द miniatures painting 1702 को 1712 ऑफ तिमूर हिज डिसेंडेंट्स एंड मुगल्स एम्परर, तिमूर इज़ द सेंटर्स एंड ऑन हिज राइट इज हिज सन, तिमूर जो है वो सेंटर में है और उसका जो राइट जो है वो मुगल एम्परर तिमूर इज इन द सेंटर एंड ऑन हिज राइट हिज मीरन शाह,
the first Mughal emperor of Babur great great grandfather, यानी कि first हम लोग इसको grandfather बोलते हैं कि जो पहला ruler जो था Mughals का, Babur's grandfather, to the left of Timur are the Sultan Muhammad Mirza, left जो है Sultan Mirza, Muhammad Mirza, Babur great grandfathers and Umar Sheikh Babur's father, the Mughal emperor Babur Akbar and Shah Jahan are the third, fourth of the fifth individuals on the Timur right on the his left side. यहाँ पे दिखाया गया है कि left side के अंदर कौन कौन है, यहाँ पे Sultan, Timur Sultan Muhammad Mirza, Babur's great grandfather and Umar Sheikh Babur's father, the Mughal emperor Akbar, Babur Akbar and Shah Jahan, यहाँ पे बैठा हुआ Shah Jahan, are the third fourth and fifth individuals, मतलब उनका cousin कोई brother या ऐसा कुछ हो सकता है. Timur's right hand on his left is the same order are Humayun, ये Humayun है, Jahangir, this is Jahangir and Aurangzeb, right, यहाँ पे last में यहाँ पे Aurangzeb ये है, ये राइट, ये जहांगीर है, ये हुमायूं है, आर द ऑर्डर यार राइट, ये ऑर्डर के हिसाब से यहाँ पे बनाए जहांगीर राइट. तो दिस आर द सुल्तान्स ऑफ द मुगल एम्प्रायर. ओके, तो ये है फर्स्ट पार्ट, और आप लोग इसको फर्स्ट पार्ट पेज नंबर 45 एंड 46 को उसको रीड करेंगे. नेक्स्ट पार्ट में आपको भेजूँगा, तब आगे के बारे में, मिलिट्री के बारे में, मुगल्स मिलिट्रीज कैंपेन्स के बारे में पढ़ेंगे. ओके, थैंक यू.